ओम ब्रह्म सत्यम सर्वधार। आज बात करेंगे एक एक्यूप्रेशर पॉइंट से और ठीक होने वाले हैं साइनस, कोल्ड, थ्रोट प्रॉब्लम और टॉन्सिल्स, एलर्जी गले की। ये कई प्रॉब्लम आपकी एक पॉइंट से ठीक हो सकती हैं, लेकिन थोड़ा देखिए किस प्रकार से ये पॉइंट को प्रेस करना है और किस प्रकार से उस जगह की मसाज करनी है। तो ये एक दो काम करने से ये जो आज कल इस वायरस के दौरान सर्दी जुकाम कोल्ड दिक्कत कर रहा है, तो इस पॉइंट से इसमें फ़ायदा ले सकते हैं। तो जो नए प्रेमी जन हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि उसका यूट्यूब में आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप नई नई वीडियो का फ़ायदा ले सकें। तो आइए देखिए, पहला उपचार एक्यूप्रेशर का, ये जो थंब है हाथ के, इसका ये जो पोर्शन है इसको आपने इस प्रकार से रबिंग करनी है। दोनों थंब को आपस में मिलाइए और इस प्रकार से रबिंग करनी है। तो ये जो पॉइंट्स हैं इसके एलर्जी के, साइनस, कोल्ड के, तो इसके अंदर बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा है इसके। सुबह शाम जब भी समय हो 5 मिनट आप इसको इस प्रकार से मसाज करिए। और इसमें कोल्ड में आजकल वायरस के दौरान होने वाला कोल्ड, जो एलर्जी नहीं जा रही है, उसमें इसका बहुत ज़बरदस्त रोल है। एक 2 मिनट ही काफ़ी है मसाज इसकी, लेकिन थोड़ा इतना प्रेशर से इसमें मसाज दें जिससे इसमें हल्की सी हीट आपको मालूम पड़ने लगेगी, तो वो आपकी सफिशेंट मसाज हुई। अब देखिए आपको दूसरी प्रक्रिया क्या करनी है। ये जो थंब हैं इनको इस प्रकार से, जहाँ मसाज की है इस प्रकार से इसको राउंड शेप में मसाज करनी है। ये भी 2-2 मिनट कर सकते हैं। ये थ्रोट से उठने वाली खांसी में भी इसका बहुत ज़बरदस्त रोल है। जो एकदम फंदा लग के गले में खांसी आती है और रुकती नहीं है, उसमें भी इसका प्रेशर आप जब देंगे, मसाज करेंगे, तो इसमें भी बहुत अद्भुत रिजल्ट है। इसी प्रकार से आपको दूसरे थंब का, तो ये 2 पॉइंट आपने देखे और किस प्रकार से मसाज हुई। फिर ये पहली वाली मसाज को देखिए, ये थंब के पास जो ये एरिया है, ये ही सब साइनस, कोल्ड, एलर्जी का है। इसको फिर इस प्रकार से एक बार और करिए। तो ये 2 क्रियाएं इस एक्यूप्रेशर और जो मसाज से आप ये आजकल वायरस से होने वाला कोल्ड, एलर्जी, साइनस, कफ, इन सब में अद्भुत रिजल्ट हैं इसके। और इसे जब समय मिले इस प्रकार से करने से आपको अद्भुत रिजल्ट मिलेंगे। ओम ब्रह्म सत्यम सर्वदा।